नमस्कार दोस्तों, मैं कुमार राम प्रकृति योग शक्ति में आपका स्वागत करता हूँ। कैसे हो दोस्तों? लॉकडाउन के दौरान हमने आपके लिए कई सारी योगा व्यायाम वीडियो बनाई। आज फिर एक वीडियो के माध्यम से आपसे जुड़ने का प्रयास करेंगे। मित्रों, कुछ दोस्तों के हमारे पास फ़ोन आए, उन्होंने हमसे पूछा है कि घुटनों में उठने बैठने में दिक्कत रहती है, दर्द रहता है, घुटनों से कटर कटर की आवाज़ आती है, तो इसके लिए हमें कोई योगा व्यायाम बताइए। तो आज हम इसी पर विषय पर बात करेंगे। यदि आपके घुटनों में दर्द रहता है, उठने बैठने में दिक्कत रहती है, आवाज़ आती है, कटर कटर की आवाज़ आती है घुटनों से, तो उसके लिए मैं कुछ योगा व्यायाम आपको करके दिखाने वाला हूँ। आप इन योगा व्यायामों को करके स्वस्थ लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मगर इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप गिलोय का काढ़ा बनाकर पिए तो वह घुटनों के दर्द में बहुत ही लाभदायक है। और एक इसमें आप रात्रि में सोते समय हल्दी का दूध खड़े होकर भी पी सकते हैं, उससे भी बहुत ज़बरदस्त लाभ पहुंचता है। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ एक्सरसाइज मैं आपको खड़े होकर बताऊंगा, कुछ बैठकर बताऊंगा, कुछ कमर के बल लेटकर, कुछ पेट के बल लेटकर बताऊंगा। तो पहले खड़े होकर जो हम व्यायाम कर सकते हैं घुटनों के, वो देख लेते हैं। सबसे पहले खड़े हो जाइए, दोनों घुटनों को मिलाएंगे, आपस में गोल ऐसे राउंड में घुमाएंगे और इसके 10 चक्र कर लेंगे। कम से कम 10 चक्र राइट से लेफ्ट की ओर और 10 चक्र कर लेंगे लेफ्ट से राइट की ओर, काउंट करते हुए 5 6 7 8 9 10। एंटी क्लॉकवाइज 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये एक्सरसाइज नंबर 1। अब एक्सरसाइज नंबर 2, इसी की घुटनों की एक्सरसाइज, यही है एक्सरसाइज की दूसरी सीरीज। ऐसे बाहर से खोलते हुए दोनों घुटनों को बाहर की तरफ खोलेंगे और काउंट करते हुए 3 4 5 6 7 8 9 10। अब इसको विपरीत कर लेंगे, एंटी क्लॉकवाइज काउंट करते हुए कर लेंगे ये भी 10 चक्र। एक एक्सरसाइज के मिनिमम 10 चक्र करने हैं, उससे अधिक भी आप कर सकते हो। तो इस प्रकार ये 3 चक्र, 3 एक्सरसाइज हो गई। अब यहीं से अर्ध बैठक करेंगे, पूरा नहीं बैठना, हाथ आगे कर लेंगे और इसके भी 10 चक्र पूरे कर लेंगे। अब इसी प्रकार 10 चक्र जब हो जाएंगे तो इसी प्रकार पूर्ण बैठक करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब यहीं से दोनों पैरों में थोड़ा सा अंतर कर लेंगे और जो हमने पहले अर्ध बैठक की थी वही अर्ध बैठक अब हम पैरों को खोल के करेंगे। 1 2 3 4 5। आपको किसी भी एक्सरसाइज के मिनिमम 10 चक्र करने हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे समय कम होता है इसलिए कम बता रहा हूँ आपको। अब यहीं से और पैरों में अंतर ज़्यादा कर लेंगे और यहाँ तक आधा बैठेंगे, हाथ आगे रखेंगे जिससे कि बैलेंस बना रहे। दोनों साइड में बदल बदल कर आधा बैठेंगे, इसके भी 10 चक्र कर लेंगे। और अब यहीं से पूर्ण बैठक, एक पैर पर पूरा, ये घुटना सीधा हो जाएगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब ये 6-7 एक्सरसाइज मैंने खड़े होकर बताई। अब मैं आपको 5-6 एक्सरसाइज बैठ करके बताऊंगा। बैठ करके भी हम घुटनों को किस प्रकार व्यायाम दे सकते हैं। सबसे पहले बैठ जाती है गोमुख आसन में, पैर को मोड़ करके पीछे ईंट के पास ले आएंगे, दूसरा पैर मोड़ करके इसके ऊपर स्थापित कर लेंगे।
मित्रों ये गोमुख आसन है। दोनों हाथ पैरों के पंजों के ऊपर रखेंगे और सांस बाहर निकालते हुए माथे को घुटने पे लगा देंगे। धीरे धीरे वापस। इसके भी 10 चक्र कर लेंगे। मैं यहाँ पर 1 या 2 बार बताऊंगा। आपको किसी भी आसन के 10 चक्र करने हैं, उससे ज़्यादा लाभ मिलेगा। क्योंकि वीडियो बनाते समय इतना समय नहीं होता, इसलिए मैं कम चक्र बताऊंगा आपको। इसी प्रकार दूसरी तरफ से कर लेंगे, बदलते हुए पैरों को। ये गोमुख आसन है। अगर आपकी पीठ में दर्द रहता है, हाथों में कंधों में दर्द रहता है, तो हाथों को दोनों को पीछे भी जोड़ सकते हैं। इस प्रकार थोड़ी देर इसमें बैठेंगे, रुकेंगे, तो ये पूर्ण आसन भी हम कर सकते हैं। अब यहीं से दंडासन में आ जाएंगे, पैर फैलाकर बैठ जाएंगे और घुटनों को ऐसे खींच करके इनकी कटोरी छोड़ देंगे। तो ये भी 10-10 बार हम कर सकते हैं। इस प्रकार दोनों हाथ पीछे टिका लीजिए, आराम से बैठ जाइए रिलैक्स होकर। दिख रहा है ना आपको? घुटनों की कटोरी ऐसे खींच करके छोड़ देते हैं। तो 10 बार ये कर लेंगे। अब यहीं से हम अर्ध तितली आसन कर सकते हैं। अर्ध तितली आसन, एक पैर को दूसरे पैर पर स्थापित करेंगे और यहाँ इस प्रकार हम इसे नीचे दबाएंगे, टच करेंगे। एक बार ऊपर, एक बार नीचे। तो 10 चक्र इसे कर लेंगे राइट साइड से और 10 चक्र इसी प्रकार लेफ्ट साइड से काउंट करके। इस प्रकार ये घुटना जंघाएं के लिए बहुत ही जबरदस्त लाभकारी व्यायाम है। अब पद्मासन में आ जाएंगे। पद्मासन भी इसके लिए बहुत ही जबरदस्त है। ऐसे पद्मासन लगाकर बैठ जाइए सीधे और श्वास निकालते हुए धीरे धीरे माथे को जमीन पर टिका दीजिए। इसके लिए 8-10 चक्र कर लीजिए, जबरदस्त है। अब यहीं से हम वज्रासन में आ जाएंगे। दोनों पैरों को पीछे मोड़ते हुए ऐसे घुटनों को पूरा भार शरीर का, हिप का, एडियो के बीच में टिकाते हुए थोड़ी देर इसमें बैठेंगे। वज्रासन भी घुटनों के लिए जबरदस्त है। अब हम करेंगे सुप्त वज्रासन। यहीं से धीरे धीरे शरीर का बाहर पीछे टिकाते हुए लेट जाइए। थोड़ी देर आसन में रुकेंगे और फिर धीरे धीरे वापस आ जाएंगे। यह था सुप्त वज्रासन। उष्टासन कर लेंगे। यहीं से घुटनों पे खड़े हो जाएंगे और हाथों को पीछे, ऊपर से पीछे लाते हुए शरीर का पूरा भार दोनों पैरों पर डालते हुए गर्दनों पर आसमान में थोड़ी देर रुकेंगे, धीरे धीरे वापस आ जाएंगे। तो दोस्तों ये आसन मैंने बैठ करके बताए। इसी प्रकार कमर के बल सीधे लेट जाइए। कुछ आसन लेट करके भी बता देता हूँ, घुटनों में जो जबरदस्त लाभ पहुँचाते हैं। सीधे लेट जाइए। अब यहाँ से हम साइकिल चलाएंगे। इस प्रकार काउंट करते हुए 10 बार हम काउंट करते हुए आगे से पीछे की ओर और फिर इसी प्रकार 10 बार काउंट करते हुए पीछे से आगे की ओर। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। मिनिमम 10 बार, अधिक भी कर सकते हो। थोड़ा सा विश्राम करेंगे और यहीं से दोनों घुटनों को, दोनों पैरों को आपस में मिला करके दोनों पैरों से एक साथ 1 2 3 4 5 पूरे 10 करने के बाद में इसी प्रकार एंटी क्लॉकवाइज, इसका विपरीत 10 बार विपरीत कर लेंगे। थोड़ा सा विश्राम, पैर फैला लेंगे,
अब यहीं से हम करेंगे दूसरा आसन, पवन मुक्त आसन। एक एक पैर से 10-10 बार कर लेंगे। 1 2 3 4 5। अब दोनों पैरों पर एक्शन मिला करके कर लेंगे। मैं 5 बार बता रहा, पर आपको करने 10 बार ही है, मिनिमम 10 बार। 1 2 3 4 5। अब यहाँ से हम कर लेंगे पादोत्तान आसन। दोनों पैरों को मिला के ऊपर आसमान में तान देंगे 30 डिग्री तक और रोक के रखेंगे थोड़ा थोड़ा, थोड़ी देर तक। उसके बाद धीरे धीरे वापस। ये पेट के लिए बहुत ज़बरदस्त है, जंघाओं, पिंडली, घुटनों के लिए तो ज़बरदस्त है। अब पेट के बल लेट जाएगी। पेट के बल लेट करके भी कुछ आसन बता देता हूँ। घुटनों के लिए लेट करके शलभासन कर लेंगे। दोनों पैरों को मिलाइए और ऊपर आसमान में तान दीजिए। थोड़ी देर रुकिए और धीरे धीरे वापस। इसके 8-10 चक्र आप कर सकते हो। अब यहीं से एक एक पैर को पकड़ेंगे और ज़मीन से थोड़ा सा ऊपर उठा के रोक के रखेंगे। फिर दूसरे पैर को इस प्रकार इसके 10 चक्र कर लेंगे। 2 3 4 5। इस प्रकार 10 पूर्ण कर लेंगे आप। अब यहाँ से हम करेंगे धनुरासन। घुटनों के लिए जबरदस्त, पेट के लिए, नाभि के लिए, कमर के लिए। ऐसे पूरा शरीर को ऊपर उठा देंगे, थोड़ी देर रुकेंगे और फिर वापस आ जाएंगे। आप इसे जल्दी ऐसे भी कर सकते हो। 1 2 3 4 5। इस प्रकार इसके हम 10 चक्र भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह आसन मैंने आपको घुटनों के दर्द के लिए बताए। बहुत ही ज़बरदस्त व्यायाम है। अगर आप करेंगे तो 100% लाभ मिलेगा। जिन लोगों के घुटनों में ऑपरेशन हो रखा है या कुछ अन्य समस्या है, डॉक्टर को दिखा रखा है, डॉक्टर ने योगा व्यायाम के लिए मना किया हुआ है, तो वे लोग मत करें। और इसमें गिलोय और हल्दी जो मैंने बताई वो ज़रूर पिए, उससे भी बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। तो दोस्तों, अगली सीरीज में हम फिर मिलेंगे आपसे। तब तक के लिए नमस्कार।